श्री गुरु नानक साहब जी दिशा जी नवा जी परम सत्कार योग सार संगत जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। सार संगत जी असी आज तक विशेष करके इस दरबार दे विच दुखां तो छुटकारा कारोबार ठीक करने वास्ते जां होर संसारिक घाटा वास्ते आउंदे सी। इस दरबार की बख्शिश अकाल पुरख होना जो पेश कीती है हुण बख्शिश कीती है हुण और ये भी है कि असी जरा समा आने वाला है उस पासों किस प्रकार बचना है। शरीरिक रोग तो ठीक होने गए और संसारिक चिंता जरिया दूर होने गया लेकिन वह तो अलावा साढ़े सिमरन होएगा वो साड़िया जिंदगियां वास्ते भी बहुत लाजम दसया गया है। मैं साहिबान के दरबार तो होके आया साहब श्री गुरु रामदास साहब जी के दरबार तो भी होके आया हुक्म एको ही मिलया है कि साढ़े दरबारों के हूँ जरा नाम है उसका विशेष करके सिमरन होना चाहिए है ताकि जी संगत प्यार वाली है वह संगत जी इस कलुगर तो मुसीबतों तो बचना चाहती है वह धन गुरु नानक का सिमरन उस प्रकार करे जिस प्रकार के पहला करते सन। अभी विशेष कोई और ज्यादती नहीं करनी वो काफ़ी है। जरूरी गल यह दसी गई है कि जोड़ा अमृत है उस जो सेवन है वह बड़ा प्यार सत्कार ना होना चाहिए। यह जो अमृत का सेवन साढ़े दरबार चल रहा है यह साहब श्री गुरु नानक देव जी की बख्शिश है। अनेक प्राणियों ने इस दरबार तो फायदा उठाया है और असी भी जिनी साढ़े पासों सेवा हो सकी की हुक्म आने पर साहिबान का शुकराना भी बड़ा किया। मैं आप जी तरफों और अपनी तरफों के पातशाह तो साढ़े दुनियावी कलजुगी जीवन से बहुत परोपकार कर रहे हो बधेरे प्यार सन पातशाह और उन्होंने एक साढ़े ते यह जरूर हुक्म ला दिता कि बच्चों हर दरबार के जोत जगनी चाहिए है। वो जी जोत है जोत के भी जरा प्रकाश होएगा वो सात संगत वास्ते बहुत लाभदायक होएगा अच्छे दरबार वास्ते भी बहुत लाभदायक होएगा। यह जोत एक अजिही अवस्था है जिसके थ्रू हर प्रकार की जड़ी डिवाइन सोल है वो उस नमस्कार कर जाती है उस अकाल पुरख का पासा दसा जाता है। उस जोत की आधारता नाल भी असी बड़े निहाल हो सकते हैं। तुसी देखते हो पर एहसास शायद नहीं कभी किया कि जेड़े इतिहासिक दरबार हैं सारे विच जोत का प्रकाश 24 घंटे रहिंदा है। उस 24 घंटे प्रकाश द्वारा जो भी असी 5 मिनट 10 मिनट 20 मिनट आधा घंटा पौना घंटा या जेड़े जुड़ के बैठने वाले हैं प्यार भरे दुआ उन्हें बड़ा प्रभाव हो जाता है।
ਸਾਡੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਚੁਗਲੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਗਲਤ ਕੰਮ ਹਨ ਉਸ ਜੋਤ ਦੇ ਅਸਰ ਦੇ ਨਾਲ ਖਿੰਨ ਖਿੰਨ ਕਰਕੇ ਖਤਮ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਦੀ ਐਕਸਪੈਕਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਚਮਤਕਾਰ ਹੋ ਜਾਣ, ਔਰ ਨਾ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਔਰ ਨਾ ਹੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਕੇਵਲ ਸਾਡੀ ਬਿਨੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਬੰਦਗੀ ਜਾਂ ਸੇਵਾਦਾਰ, ਮੈਂ ਵੀ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹਾਂ ਆਪ ਜੀ ਦਾ, ਅਸੀਂ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸੁੱਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਾਸਤੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੋਰ ਵੀ ਜੋੜਨਾ ਪਏਗਾ ਕਿ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਮਰਨ ਵਿੱਚ ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਜੋੜ ਦਿਓ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਉਦਾਰਤਾ ਵਧੇਰੇ ਵੱਧ ਜਾਏ। ਇਹ ਮਾਮੂਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕਈ ਜੀਵਨ ਗਰਕ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਅਵਸਥਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਇਹ ਅਵਸਥਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਖਾਸ ਕਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੇਰੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਕਹਿਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਖਲੋਤੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਆਪਣਾ ਵਕਤ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰ ਰਹੀ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਹੋਏ ਤਾਂ ਦਰਬਾਰ ਅਜਿਹਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆਓ, ਬੈਠ ਕੇ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਬੰਦਗੀ ਕਰੋ, ਸਿਮਰਨ ਕਰੋ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੋਣ ਦੀ ਲਾਲਸਾ ਰੱਖੋ, ਚਾਹ ਰੱਖੋ, ਬੇਨਤੀ ਰੱਖੋ। ਆਪਣੀਆਂ ਜੋਗਲੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਹਨ ਉਹ ਨਾਮ ਦੀ ਖਾਤਰ ਹੁਣ ਦੱਸ ਪੇਸ਼ ਕਰੋ। ਇਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਾਣੀਆਂ ਪਾਸ ਨਾਮ ਹੈ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਕਿਰਪਾ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਡੇ ਪਾਸੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪੀਂਦੇ ਹਨ, ਔਰ ਇਸ ਦੀ ਉਦਾਰਤਾ ਦੇ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਮਿਲਣਗੇ, ਔਰ ਪ੍ਰਤੱਖ ਉਦਾਰਤਾ ਇਹ ਜਵਾਬ ਮਿਲਣਗੇ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਇੱਥੇ ਪੀਣ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਰਾਹਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹੈ ਇਹ ਜੀਵਨ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹੈ ਜੀਵਨ ਵੀ ਦਿੰਦਾ, ਸਾਡੇ ਕੋੜਪਨ ਨੂੰ ਵੀ ਦੂਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਨੇਕ ਐਗਜ਼ਾਂਪਲਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹਨ ਕਿ ਉਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀ ਕੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਕੇ ਪਿੰਗਲੇ ਵੀ ਕਾਰੋਬਾਰ ਆਪਣਾ ਰਾਜੀ ਹੋ ਕੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਜੀਵਨ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਅਨੇਕ ਰੂਹਾਂ ਪਾ ਗਈਆਂ ਹਨ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਮਾਮੂਲੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਪਿੰਗਲਾਪਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਪਾਉਣਾ ਇਹ ਬੜਾ ਔਖਾ। ਇਹ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਮਿਸਾਲਾਂ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੱਟ ਲੈਂਦਾ ਧਿਆਨ ਘੱਟ ਹੈ, ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਜਿਹੇ ਜੁੜੇ ਹੋਏ, ਸੜੇ ਹੋਏ, ਸੁੱਕੇ ਹੋਏ ਨਾ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹਨ, ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਥੁੱਕਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਹਨ, ਬੁਰੀ ਹਾਲਤ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ 2-2.5 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਔਰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੁੰਦਰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਇਹਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਉਹੀ ਲਗਾਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਨਵਰਸ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਦੂਸਰੇ ਦੁੱਖ ਹਨ, ਰੂਹਾਨੀ ਜਾਂ ਰੂਹਾਂ ਕਿਸੇ ਚੱਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀਤਾ ਕਰਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਤੇ ਇਸੇ ਨਾਲ ਅਵਸ਼ਯ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਣੀਆਂ ਹਨ। ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਵਰ ਹੈ, ਇਸ ਦਰਬਾਰ ਨੂੰ ਵਰ ਹੈ। ਹਰ ਦਰਬਾਰ ਜਿਹੜੇ ਲੱਗਦੇ ਹਨ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੋਲੀਆਂ ਖੇਡਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਕਦੀ ਕੋਈ ਡੋਲੀ ਨਹੀਂ ਖੇਡੀ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਅਵਸਥਾ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਪਾਸੋਂ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪਾਸ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹਨ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਕੀ, ਮੈਂ ਅਸੀਂ ਸੰਸਾਰੀ ਜੀਵ ਹੈ, ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਹੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਕੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਜਿੰਨੇ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਦੀ ਨਾ ਕਰਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਧੰਨਵਾਦ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਕਰਨਾ, ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਕਰਨਾ, ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦਾ ਕਰਨਾ। ਉਸੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਵਧੇਰੇ ਪਿਆਰ ਮਿਲੇਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ।
असी इत दरबार किसी पास कोई सवाल नहीं पुछते, किसी पास नहीं पुछते भी तेन की तकलीफ है की तकलीफ है की नहीं है। असी केवल इदा ही बेनती करते हैं दरबार के साथ संगत जीओ, इतों अमृत लै जाओ, तेल लै जाओ, जोत की लै जाओ, ये थोन सब फ्री इतों मिलते हैं और जिस वे चाहो आके लै जाओ। और उन्होंने बड़े प्यार और सत्कार के नाल रखन की जरूरत है, उसका जो इस्तेमाल करना है तो अपना जो मन है उसको जोड़ लेना है सतगुरों के चरणों के नाल, और फिर उन्होंने नाम धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, इस तरह के नाल सिमरन करना है। जिस वक्त असी करते हैं धन गुरु नानक, धन गुरु नानक माफ करना, वो सा कितने भी थाए नहीं पैदा, वो कितने भी थाए नहीं पैदा। जिस अभी प्यार बोल रहे हैं तो उस दे नाल सानू सहायता मिलती है। साडे हीलिंग दे विच जे कदी लोड़ देर भी होंदी है, इस करके होंदी है कि असी सिमरन है उसनू प्यार नाल नहीं करते, केवल एक फर्ज पूरा कर रहे हैं, केवल एक फर्ज पूरा कर रहे। फर्ज पूरे करन दे नाल ओ उधारता नहीं मिलती जिहड़ी के असी सतगुरां पासों लैणी है। गुरबाणी दे विच इस अवस्था नूं प्यार दी अवस्था दस्या गया है। हुण तुसी प्यार दे शब्द जिन्हें भी देख लो, भगतां दे देख लो जां सतगुरां जिहड़े विचारे होए हन उह शब्द देख लो, उन्हां दे विच किन्ना प्यार, कितनी निम्रता, कितना ठहराव है कि उसे बयान नहीं किया जा सकता। असी लोग जिन्हें सेवादार हैं, जिहड़े तुहाडे प्यार दे दाता दा नाम दा गायन होंदा है, असी उसे दे नाल ही तरे जा रहे हैं, उसे नाल ही दाता होंदी जा रही है। ते जे तुसी होर प्यार ना करोगे ते असी तुहाडी वध चढ़ के होर सेवा कर सकते। असी अपना परिवार नहीं देखते जिस वेले सेवा च, असी अपना दीन अमान नहीं देखते जिस वेले असी सेवा विच, असी अपना यह भी नहीं देखते कि साडे काम किन्ने पिछे हैगे ते किन्ने असी करने ते किन्ना करना, कुछ नहीं, असी बिल्कुल कुल मिल जाने उस प्यार दे विच, उस सेवा दे विच जिहड़ी कि सानूं अवार्ड हुई है। तुसी बड़े हैरान होवोगे कि साडे जिहड़े पाठी हन, तन हन, तन मैं तन कहा वो किन्ने प्यार दे नाल आउंदे हन और किन्ने प्यार दे नाल पाठ करके अपने वक्त से आके करके चले जाते हैं। सानू पता नहीं लगता कि किस वेले कोई कौन आ गया, किस वेले कोई नहीं आया, जिस वेले कोई बीमार थमार भी होंगे जो सू नहीं भी दसो दसे तो रिप्लेसमेंट साढ़े को इमीजिएटली पहुंच जाते। उन्हों की बहुत देन है सच्चे पातशाह, ये उन्होंने हुक्म हैं कि जेड़े मेरे दरबारों के पाठी प्यार दे नाल पाठ करके मैं उन्होंने अगर सवार देना, और वाकई उन्होंने अगे सवारे जा रहे हैं। और ऐसे दिन आ रहे हैं और ऐसा समा आ रहा है कि जिस वेले ये थोड़े सेवादार जेड़े हैं ये थानू उचेच नजर आउणगे सारे संसार दे नाल, तुसी किसे भी तकनी नाल देख लोगे इन्हां दे विच अचेच होएगी सारे संसार दे नाल, उन्होंने छड़ के जेड़े सिमरन दे विच लगे हुए हैं, जेड़े ऋषि मुनि हैं, जेड़े भगत हैं, उन्होंने शरीर में पहुंचने की कोशिश हो रही है साडे पास। और मैं बेनती होर करके आया परसों महाराज के चरणों च कल भी कि पातशाह ये थोड़े जो निशान हैं ये होर उच्ची अवस्था संसारियों को दिखा लें, ते इन्हां थले जो संसारी बैठते हैं सिमरन करते हैं प्यार की अवस्था के वो थोड़िया प्यार दिया गुदगुदाइया हासिल कर। यह छोटी जी गल नहीं, कितने भी चले जाओ यह गरंटी कोई नहीं दिंदा, असी देंगे इस दरबार के असी देंगे जो तुम करोगे, और इस मार्ग पर पहुँच सकते हो
और इस मार्ग को पा सकते हो। साढ़ा जो दरबार है एक परिवार की तरह चल रहा है, एक परिवार की तरह चल रहा है, और इस परिवार के विच हर एक नूं इको ही अवस्था दे नाल देखा जाता है, इको ही अवस्था दे नाल सेवा की जाती है, इको ही अवस्था दे नाल उन्हां दी जिहड़ी प्रधानता है उससे अमल किया जाता है। यह दरबार अज फखर है, अज फखर है कि महाराज जी इन्नी मेहर इस दरबार पर, और इस दरबार का नाम मैं घूम के देख लिया, अजीत दरबार होंगी पी, अजीत दरबार जो किसी का कम नहीं होंगे अजीत दरबार तो प्यार ना जाओ नि होके जाओ वो हो जाता है। तो साढ़े लोगों एक रत्ती पर भी या एक रेत के जरे तक भी शक नहीं रह जाती कि साढ़े दरबार के आया कोई खाली जाएगा। यह साड़ी जी दृढ़ता है, यह जो साड़ी समझ है, इस समझ होर प्रबल होती जा रही है कि असी शायद सानू हुक्म होवे चाहे ना होवे साढ़े विच खलो के इतना वचन करने का तुसी जी सिमर ना के बैठ के कर लोगे, मंग जाओगे उत्थे डटे रहोगे, जिनी देर तक नहीं होगी तो तुसी अवश्य फल पाओ। पर ऐसे हुक्म हैं महाराज के गुरु नानक साहब के बच्चे तेरे दरबार में सुके भी हरे हों पर हो रहे हैं साढ़े को मसाला असं लिखत में पेश नहीं कर रहे ना ही कभी करनी है, क्यों ये सतगुरों का दरबार है, असं इस कमर्शलाइज नहीं करना, ना असं किया ना असं करना, जिन्हों मौज है प्यार है आवे अवस्था लवे अवश्य लवे, सानू कोई इनकार नहीं, असं सेवा करांगे जो तक साढ़े पास हो सके, असं समझावांगे कि साध संगत जीओ अपने सुख छड़ दिओ, जो दुखा जब तुसी घेरे हुए हो उन्हां दी खलासी वास्ते तुसी डट के सिमरन करो, और जिस वेले इत्थे आउंदे हो ते निशान साहब थले बैठ जाओ, डट के सिमरन करदे दिसो, साढ़े पासों कुछ भी लग जाए कुछ भी हो जाए थोड़ी जी आत्मा है वो अकाल पुरख के चानण नाल जुड़ी हुई होनी चाहीदी है। यह नहीं कि मैं आ रहा ते सारे देख के खड़े इन्हें कभी ना करना, ये जीवन नूं घाट मिलती है, जीवन दे जिहड़े विशेष करके साढ़े मंत्र होंदे हन वो टुट जाते हैं, तो उन्हें डोर दूसरी दफा जोड़नी बड़ी मुसीबत और कई दफा नहीं जुड़ती। तुसीं अपने रंग चरंगे रहो, सानू भी चाह है कि जो तुसीं सिमरन करदे हो अपने रंग दे विच जुड़े हुए हो तो तुसीं किसी वल ख्याल नहीं करते, असीं असीस अवश्य देवांगे उस असीस बारे कुछ नहीं किया जा सकता कि महाराज की लफ्ज कहा गया। सो ये जड़ा दरबार है अज दी अवस्था इसने बड़ा बड़ा मोड़ ले लिया है, ये तीसरा मोड़ है इस दरबार ने बताया, फाइनल मोड़ भी आना है, और वो मोड़ केवल अजिहा होएगा कि तुसी जब दरबार का ध्यान करोगे थोड़े मन दे विच शांति पैदा होगी, जिहड़ी जलन होगी वो कट जाएगी टुट जाएगी, और उस प्यार उपजेगा। असीं तुहाडे पासों मंगना कुछ नहीं ना असीं लैणा, असीं तुहाडे पास साडी सेवा हर दफा हर समय विशेष करके नजर आवांगे कि असीं तुहाडी सेवा दे विच ज्यादा समा दे रहे हैं, प्यार दे रहे हैं और आशीष दे रहे हैं, ये साडा कर्म है और तुहाडा कर्म सिमरन करना है बड़े सच संतोख दे नाल, सच संतोख दे नाल। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਨੂੰ ਵਧੇਰੇ ਉਚੇਚਾ ਕਰ ਦੇਣਗੀਆਂ, ਔਰ ਸਮਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਹੋਣਾ, ਇਹ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਹਿੰਟ ਦੇ ਦਿਆਂਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਬਰਬਾਦੀ ਬਹੁਤ ਹੋਣੀ ਹੈ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆ,
जिस वेले असी परिवारों के बैठते हैं शाम को थके टुटे आने तुम अमृत के नाल इशनान कर लो बिल्कुल काम हो जाओगे तो दिल करेगा सिमरन करने फिर आसना करो जब मूह तू तो लिया फिर भी आसना करो अपने सिमरन जो रोजाना रूटीन है उसको पूरी कर लो जिनी जल्दी हो क्यों यह संसार है इसकी जिंदगी केवल एक श्वास है एकदम सिर्फ एक श्वास अंदर गया गया बाहर निकलिया कि नहीं निकलिया वह पता जरा बाहर निकलिया उन्हें अंदर आना कि नहीं आना यह साड़ी यह जिंदगी असं मुहिम करते हाँ आशा रखते हाँ तृष्णा रखते हाँ संसारी हाँ यह सब कुछ जोड़ बोड़ करके अपने कार्य सिद्ध करने की कोशिश करते हैं लेकिन आखिर में गड्डी उठे आके खड़ोती है जो उसको मंजूर होता है सो ही होता है जिसने ये श्वास दिते हैं प्राण दिते हैं ये पिंडे दिते हैं ये मिट्टियां दिते हैं और सब कुछ जिस वेले चाहे वो कर सकता इतने मैं नहीं कम करता साढ़े दरबार के केवल ये चीज विशेष करके काम कर रही है कि असी सेवादार हौली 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 मैं दी जगह तू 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 करना शुरू कर रहे ये बड़ी वड्डी चेंज है बड़ी वड्डी चेंज है जो ऋषि मुनि अपनी उम्र गाल देंदे हैं छिटियां करके अपनी सब काम इधर उधर करके फिर महाराज के चरणों च बैठते हैं उन्होंने पाने वास्ते वह भी रह जाते हैं माफ करना यह प्यार की एक छोटी जी किरण है जिहड़ी कि जिस वेले इगनाइट हो जाएगी बस प्रकाश का मनारा बन गया जिस तों दूर दुराडे लोग बैठे भी अपने मन के संकल्प जिहड़े हैं उन्होंने पूरे करवा रहे हैं यह अवस्था मैं बेनती की है महाराज के चरणों के सानू ये दियो जब मैं उन्होंने रूबरू हूं मैं तो डर भी बड़ा लगता है कल जुगी जीव हाँ कितने कोई गलती की दरपेश आ जाए तो फिर मूँह नहीं रह जाता सो इस दे उल्ट वो इतनी खिच करते हैं इतनी खिच करते हैं कि छड़ते नहीं जिस वे जाओ तो किसी ना किसी ऐसे काम के जोड़ लेंगे कि तो तुम आना ही नहीं थोड़ा दिल ही नहीं करना जबरदस्ती आओगे तो पछताते रहो वो जरा पछताना है असं नहीं उत्थे बैठे अस ये नहीं किया दैट अगेन इज ए सिमरन क्यों तुम उन्होंने याद कर रहे हो जे वह भी अवस्था थोड़े आती है पछतावे करने की भी अवस्था आती है वह भी थोड़े लाभदायक पछतान के नाल भी असी हल पा दें क्यों पछतावे दे विच सिमरन करन नालों ज्यादा लगन होया करती है और रजू होया करता है अपनी की हुई गलती माफ करने वास्ते सानू सिमरन करने के नाल ज्यादा जुड़ना पैंदा ज्यादा प्यार देना पैंदा सो यह जिहड़ी अवस्था है यह तुसी सारे चंगी तरह समझ लो और इत्थे आके सिर्फ अमृत लैना है तेल लैना है और जोत की लैना है जोत की दर्दां वास्ते हुंदा ते तेल जिहड़ा है वह केसां दे विच तालू दे विच लगाईदा जिसे सिमरन करीदा जिन्हां दी मन दी एकाग्रता नहीं ठीक जां उन्हां दे कोई कारण होए हन वह मन दी अवस्था नूं एकाग्र नहीं होण दिंदे जां साढ़े जिहड़े गुनाह है असीं उन्हां दे फल पा रहे हां सानूं कितें चैन नहीं मिलदी साडा कितें हथ नहीं पैंदा वह तेल केसां विच तालू विच लगाणगे धन गुरु नानक कह करके एक कहता और जिहड़ा अमृत हुंदा है अमृत दे नाल असीं बाल्टी मांझ के सुचे हो के पहला इशनान कर लो बेशक फिर जिस वेले अमृत नाल इशनान करना फिर उहदे नाल पंज दस गड़वियां पा लो अपने शरीर ते ते उहनां दे चरणां ते जरूर रख के रजू करो और पीण लगे फिर रजू जोड़ो और घर दे विच छिट्टे देण लगे ताकि घर दे विच शांति रहे कलेश ना होवे रूह जिहड़ी आ कल्पे ना जिहड़ी रूह अपने घर दे विच कल्पदी आ माफ करना समझ उहदे उत्ते कोई कारण है वह कारण कहदा है उसने कलयुग नूं
गले लगाया, कल तुम ला के छिड़ दियो सप है और ला के छिटो इस प्रकार लिखेगा सिमरन करने देना, प्यार देना तो सिमरन करो इस अवस्था के बच्चे तान करके देखो। तो मैं तो थोड़ा वक्त ज्यादा नहीं कह सकता क्योंकि मेरी अवस्था है कि तुम हमें ठीक हो जाओ सारे, मेरी अवस्था थोड़े वास्ते है, कोई नहीं चाहता कि मेरा कोई दुखी हो, तुम मेरे हो और अपने करके मैं आप जी ने सब चीज दस रहा, नहीं मैं कोई लालसा नहीं, मैं कुछ नहीं लैंना किसी पर, मैं कोई लालसा ही है नहीं, मैं लालसा केवल यही है कि जेड़े मेरे हैं वो सारे धन गुरु नानक के रंग में रंगे हुए होने चाहिए हैं, कि जब मैं उन्होंने देखा धन गुरु नानक सिमरन कर रहे हैं जुड़े हुए हैं, उन्होंने चेहरे के उत्ते प्रकाश की लाली छा रही है, उन्होंने मन के अंदर प्रकाश जाग रहा है, जिस वेले प्यार जागृत होना है सू सब कुछ प्राप्त, और उस प्यार की निशानी सब तो बड़ी होती है कि थोड़ा जो जिसम है उस वार्मथ आ जाती, निघ आ जाता, ऐसा निघ आ जाता है जेड़ा के जिसम जुड़े रहा चाहता, जिसे थोड़ा मन नहीं जुड़िया समझो तो निक नहीं आ रहा, तुम छड़ दो जबरदस्ती कोई चीज नहीं होती, जिस वे तुम सिमरन भी करना है बेनती करो सच्चे पातशाह, असं भी यही बेनती करते हैं कि पातशाह सानू अपने चरणों के नालों दूर ना करना, सानू अपने चरणों के नाल डरा ही रखना, चाहे असी किस किस्म के खोटे करें तो सानू चरणों तो दूर ना करी, मेरे मालिक हे सच्चे पातशाह सानू चरणों के नाल लाए, सो ये चरणों की जिहड़ी प्रीति है इहदा चरणों का प्यार है ये बड़ी दूर तक लै जाता है, जिथे ये दरबार थानू रहमत कर सकता है हर प्रकार की, तो ये कोई कमी दिसती है, मैंने कोई कमी नहीं दिसती, ये दरबार जिथे भी बैठ के लग जाएगा उथे सरसब्ज हो जाएगा, जिथे भी बैठ जाएगा सरसब्ज हो जाएगा, ये दरबार अजिहा है, ये दरबार अजिहा तुसी कभी भी देख लेना, चाहे मतलब रख के देखना चाहे प्यार रख के देखना, कि जो तुम मेरे पास बैठ गए कितने ना कि थोड़ी उठने रूह करे तो मैंने आके पालना, मतलब कि असं लोग सिमरन करते हैं किसकी खातर, अपने हर एक कोई अपने की खातर करता है, दूसरे की खातर कोई नहीं करता, और उस तो जिस वे बद भरपूर हो जाने फिर संसार की खातर सच्चे पातशाह जे नदी कोई बूंद बद है तो वह फैल जाए संसार के और संसारियों जो ज्यादा दुखी हैं उसे जाके कम करें, असि एकागर करके कट्ठी करके कुछ कुछ कर कुछ असि तुरपुर रहा कम हासिल नहीं कर सकते, साढ़े जो मन है साढ़े जो तन है वो हमेशा थोड़ी भलाई में लग्या रहा है, तुम हैरान होवोगे कि मैं चार दिन बाद इतने आया, ये चार ही दिन ऐसे रंग खिलते रहे ऐसे रंग खिलते रहे, तुसी नहीं पढ़ी छाप लगती है, और मैं बेनती करता ही रहा किसी अवस्था से, और जेडे बंदे आते थे उस अवस्था में फायदा लेके चले, सो ये जी अवस्था है इस जीवन कमियां हैं वो भी पूरी हो, जीवन बहुत कमियां हैं वो कमियां भी पूरी हो, कमियां चट चट पूर्ण कर लो, पूर्ण करके अगे समा खुलता है, सू फिर पछताना ना हो असी वक्त सिर नहीं एक कर सके तो हूँ तो ठीक है, फिर उस वे सिर सुट उस वे कोई सहाज नहीं, गुरबाणी के एक शब्द भी आता है और तुक इस प्रकार की है, जिन बत्ते हर नाम ना दीजिए, एज भी वत है हूँ वत है, जिसे तुसी ये जामे चाहे हो ये थोड़ा निखर के जामा इंसानी जामा मिलिया, और ये सही वत है ये सही समा है ये अनुकूल समा है कि तुसी उस रुझान करो और उससे चरणा के नाल ध्यान दो, ये ना हो कि इतने आए मैंने सुनिया सुन के चले गए और घर जाके फिर वही
ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿਉਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਰੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸੇ ਪੌਰੇ ਆਉਣ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਅਵਸਥਾ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਜਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਹੈ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕਮੀ ਹੈ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਆਉਣ। ਆਮ ਸੰਸਾਰੀ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਦੇ ਕਿਉਂ ਸਾਡੇ ਪਾਸੋਂ ਜਿੰਨੀ ਸੇਵਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਓਨੀ ਕੁ ਕਰਾਂ ਆਪਣੇ ਵਿੱਤ ਤੋਂ ਵੱਧ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂ। ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜੀਵਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਆਧਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪਿਆਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਕੋਈ ਕਿਤੇ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਦਿਆਂਗੇ ਅਵਸ਼ ਦਿਆਂਗੇ। ਅੱਜ ਕੋਈ ਉਹ ਚ ਸੰਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਅਜਮਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਅਵਸਥਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਕਿਤੇ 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 ਮਿਲਦੀ। ਅਸੀਂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੁੰਮ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਜਿੱਤ ਚੜ ਜਾ ਕੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਜਾ ਡਿੱਗਦਾ ਸੀ। ਜੱਟ ਉੱਥੇ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਜੱਟ ਦਿਲ ਉੱਥੇ ਜਾ ਡਿੱਗਦਾ ਸੀ। ਕਿਉਂ? ਪਿਆਰ ਜੋ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹ ਸੰਸਾਰੀ ਕਦੀ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਭੁੱਲਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਤੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਨ ਪਿਆਰ ਕਿੱਥੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਇਹ ਪਿਆਰ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਅਲਾਹੀ ਪਿਆਰ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪੇ ਆਉਣਾ ਰਹੇਗਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਰਹਿਣਾ। ਔਰ ਉਸਦੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ, ਸਹੁਰਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ, ਸਹੁਰਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ। ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪਿਆਰ ਹੈ ਇਸ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਦਿਨ ਰਾਤ 24 ਘੰਟੇ। ਜਿਸ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਵਾਸ ਪੂਰਾ ਪਿਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਾਰ ਲਿਆ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਸਮਝ, ਉਹ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੇ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅਵਸਥਾ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਲੱਭਦਾ ਨਾ ਕਹਿ ਦਿਆਂਗਾ, ਇਹ ਸੰਸਾਰੀਓ ਕੱਲ ਪਛਤਾਉਣਾ। ਕਿਉਂ? ਅੱਜ ਮੈਂ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣ ਜੋਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਸੰਸਾਰੀਓ ਕੱਲ ਪਛਤਾਉਣਾ। ਇਸ ਅਵਸਥਾ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਭਰੇ ਹਨ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਸੁੱਖ ਭਰੇ ਹਨ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਥੋੜ੍ਹ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰੇ ਹੋਏ ਹਨ, ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋਣ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪਾਸੇ ਚੱਲ ਪਓਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉਧਾਰ ਹੁੰਦੇ ਜਾਣਗੇ, ਛੱਡਦੇ ਜਾਣਗੇ ਪੱਤਲ ਜਿਹੜੇ ਨੁਕਸਾਨ ਦੇਣ ਵਾਲੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਇੰਨੇ ਵੀ ਸ਼ਬਦ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਨਾ ਕਹਿ ਸਕਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਸਰੂਫੀਅਤ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਨੇ ਕੁਛ ਹੋਰ ਵਧੇਰੇ ਕਰਕੇ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਅਵਸਥਾ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ ਹੋਵਾਂਗਾ ਕਿ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਧੁੰਨ ਲਗਾ ਕੇ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਉਣ ਜਾਣ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਲੰਘ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਬੈਠ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਆ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਕਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਅਜਿਹੇ ਜਿਹੇ ਤੱਕ ਤੋਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਿ ਜੀ, ਬੈਠੇ ਰਹੋ, ਉੱਠ ਕੇ ਨਾ ਜਾਓ। ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਉੱਠਿਆ ਨਾ ਕਰੋ। ਹਾਂ, ਸੁਣੋ ਹੁਕਮ ਤੁਮਾਰੀ ਆਸਾ ਤੁਮੀ ਸਜਨ ਸੋਹਲੇ ਸੋਰਠ ਮਹਿਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਤਨ ਤਨ ਗੁਰ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ ਵਿੱਚ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਖਲੋਆ ਵਾਲ ਨਾ ਵਿੰਗਾ ਹੋਆ ਮਜਨ ਗੁਰ ਆਂਦਾਰਾ ਸੇ ਜਪ
ਵਿਖ ਨਾਸੇ ਵਿੱਚ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਖਲੋਆ ਵਾਲ ਨਾ ਵਿੰਗਾ ਹੋਆ ਮਜਨ ਗੁਰ ਆਂਦਾ ਰਾਸੇ ਜਪ ਹਰ ਹਰ ਕਿਲ ਵਿਖ ਨਾਸੇ ਸੰਤੋ ਰਾਮਦਾਸ ਸਰੋਵਰ ਨਿਕਾ ਜੋ ਨਾਵੇ ਸੋ ਕੁਲ ਤਰਾਵੇ ਉਧਾਰ ਹੋਆ ਹੈ ਜੀ ਕਾ ਰਾਓ ਜੈ ਜੈਕਾਰ ਜਗ ਗਾਵੇ ਮਨ ਚਿੰਦੜੇ ਫਲ ਪਾਵੇ ਸਹੀ ਸਲਾਮਤ ਨਾਏ ਆਏ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਭੂ ਤੇ ਆਏ ਸੰਤ ਸਰੋਵਰ ਨਾਵੇ ਸੋ ਜਨ ਪਰਮ ਗਤ ਪਾਵੇ ਮਰੇ ਨਾ ਆਵੇ ਜਾਈ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਧਿਆਇ ਇਹ ਬ੍ਰਹਮ ਵਿਚਾਰ ਸੋ ਜਾਣੇ ਜਿਸ ਦਿਆਲ ਹੋਏ ਭਗਵਾਨੇ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਭ ਸਰਨਾਈ ਸਭ ਚਿੰਤਾ ਗਣਤ ਮਿਟਾਈ ਇਹ ਬ੍ਰਹਮ ਵਿਚਾਰ ਸੋ ਜਾਣੇ ਜਿਸ ਦਿਆਲ ਹੋਏ ਭਗਵਾਨੇ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਭ ਸਰਨਾਈ ਸਭ ਚਿੰਤਾ ਗਣਤ ਮਿਟਾਈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ